Hello friends, the topic today we are going to start is partnership. So what is partnership? To run a business or organization, we need to have partnerships. So first of all, we will discuss the type of partnerships. Type of partnership, there are basically two type of partnership, that is simple partnership and compound partnership. Simple partnership is that partnership in which the time of investment is same for all the partners. Jo time hai hamara investment ka, is same for all partners. In compound partnership, the time of investment is not same for all the partners. Time is different. Jo time hai wo different hai. All partners ke liye. Now we will discuss the type of partners. There are basically two type of partners, working partner or you can say active partner. Jo working partner hota hai wo kya karta hai, working partner ka kaam kya hai ki wo money bhi invest karta hai organization ke andar aur jo manage bhi karta hai business ko ya jo affair keh sakte ho organization ke unko bhi manage karta hai. Lekin jo hamara sleeping partner hota hai wo sirf money ko invest karta hai, wo participate nahi karta organization ke affairs ke andar. यहाँ पे क्या हुआ है, वर्किंग पार्टनर हमारा मनी भी इन्वेस्ट करेगा और एक्टिवली पार्टिसिपेट भी करेगा. लेकिन स्लीपिंग पार्टनर क्या है, ओनली मनी इन्वेस्ट करेगा. Now we have some condition to distribute the profit in a business. First of all, profit must be equal to capital into time. जो हमारा profit है वो equal होगा जो हमने capital invest किया है और कितने time के लिए हमने capital को invest किया है. अब जो उनकी notations क्या हैं, अगर हमें ratio जो है profit का, हमें ratio जो profit का show करना है तो हम कैसे करेंगे, P1 ratio P2 up to so n. Similarly for the capital, we will denote capital by C. Suppose we have two partners, then their capital must be in the ratio, that is C1 ratio C2 up to and so on. ऐसे ही जो time period का ratio है वो क्या होगा, T1 T2 up to so on. Now the conditions are, when time period of investment is constant, then the profit of the partners will be divided in the ratio of their capital investment. पहली कंडीशन क्या है कि जब जो इन्वेस्टमेंट का टाइम पीरियड कांस्टेंट है, जो प्रॉफिट है पार्टनर्स का वो डिवाइड होगा उनकी कैपिटल इन्वेस्टमेंट में. लाइक वी हैव टू और थ्री पार्टनर्स, तो उनका जो प्रॉफिट का जो रेशियो है वो क्या होगा, C1 रेशियो C2 रेशियो C3. यहाँ पे C क्या है, हमारा कैपिटल इन्वेस्टमेंट. नाउ द सेकेंड कंडीशन इज, when the amount invested is same for different partners but time period is different, then the profit will be divided in the ratio of their time invested. Second condition में क्या कहा गया है कि जो amount जो invest किया है सभी partners के लिए same है. जैसे मान लो कि किसी part कोई तीन partners है, अगर उन्होंने 100-100 रुपये invest किए हैं, जो उनका amount है अगर वो same है, लेकिन उन्होंने different time periods के लिए उस amount को लगाया है. Suppose अगर एक partner ने लगाया 2 महीने के लिए, दूसरे partner लगाया 3 महीने के लिए, तीसरे ने लगाया 4 महीने के लिए, तो जो उनका profit है वो divide हो जाएगा उनके time period के ratio में. Like T1 ratio, T2 ratio, T3 and so on. Now third condition is, when the amount of investment and the time period both are different for different partners, then the profit will be divided in the ratio C1 T1 ratio C2 T2 and so on. अब क्या कहा गया है third condition के लिए, third conditions में अगर जो है अमाउंट जो इन्वेस्ट किया पार्टनर्स ने, सभी पार्टनर्स का अमाउंट जो है डिफरेंट है और डिफरेंट टाइम पीरियड के लिए उन्होंने उस अमाउंट को इन्वेस्ट किया है, जो उनका प्रॉफिट रेशियो होगा वो किसके इक्वल होगा, C1. C1 क्या है, जो उसने जो फर्स्ट पार्टनर है जिसने उसने जितना अमाउंट इन्वेस्ट किया है, और T1 उसने कितने टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्ट किया है. सिमिलरली फॉर द सेकेंड पार्टनर, कितना अमाउंट इन्वेस्ट किया है और कितने टाइम पीरियड के लिए उसने इन्वेस्ट किया है. नाउ लेट अस स्टार्ट विद द क्वेश्चंस. ए एंड बी स्टार्ट्स अ बिजनेस with the capital of ₹20,000 and ₹10,000 respectively, they get the profit after 1 year in the ratio. Question में क्या बोला गया है कि A और B किसी business को start करते हैं जिसके अंदर A जो है वो ₹20,000 लगाता है और जो B है वो ₹10,000 लगाता है. हमें बताना है कि एक साल के बाद उनका profit ratio कितना होगा. अभी जब हमने conditions को read out किया profit के लिए, अगर हमारा जो time period अगर same होता है पार्टनर्स के लिए, जो प्रॉफिट है वो किस में डिवाइड होता है, उनके कैपिटल रेशियो में. तो डायरेक्टली हम यहाँ से कैपिटल रेशियो
जो है उनका ए और बी का वही उनका क्या होगा प्रॉफिट रेशियो होगा। तो ए ने कितना इन्वेस्ट किया, ए ने इन्वेस्ट किया 20,000 और बी ने कितना इन्वेस्ट किया 10,000। इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, ए और बी का रेशियो दैट इज 2:1, ये उनका क्या है प्रॉफिट रेशियो होगा आफ्टर 1 ईयर। Now the next question is, A and B enter into a partnership investing ₹50,000 and ₹40,000 respectively. They agree to share the profits in the ratio of their capitals. Find the share of A in a profit of ₹22,500 after 1 year. Question में क्या given है, question में given है कि A और B किसी partnership में enter करते हैं, A जो है ₹50,000 लगाता है और B ₹40,000 लगाता है। उन्होंने ये agree किया कि वो जो अपना profit है उनको वो डिवाइड करेंगे उनकी कैपिटल के रेशियो में। तो हमें बताना है कि जो एक साल के बाद जो ए को प्रॉफिट हुआ वो जो टोटल प्रॉफिट हुआ दो किसी भी बिजनेस के अंदर उन दोनों को जो प्रॉफिट हुआ उसमें ए का शेयर कितना है, हमें ये बताना है। अब ए ने कितना इन्वेस्ट किया, ए इन्वेस्टेड ₹50,000 और बी ने कितना इन्वेस्ट किया 40,000। तो रेशियो कितना है ए और बी का 5:4। Now what we have to find, we have to find the share of A out of 22,500. So A will get out of 9 into sum, that is 22,500, that is 12,500 rupees. हमने क्या किया, हमें बताया गया था कि A ने इन्वेस्ट किए ₹50,000, B ने इन्वेस्ट किए ₹40,000 और उन्होंने एग्री किया कि वो अपने प्रॉफिट को डिवाइड करेंगे उनके कैपिटल रेशियो में। इसका मतलब क्या हुआ, दोनों ने सेम टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्टमेंट किया। तो अब हमने यहाँ से A और B का रेशियो फाइंड आउट कर लिया, A को कितना मिलेगा टोटल प्रॉफिट में से 12,500। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ए स्टार्ट्स अ बिजनेस विद ₹25,000 एंड आफ्टर 6 मंथ्स बी ज्वाइंस ए विद ₹15,000, फाइंड देयर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो आफ्टर 1 ईयर। क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि ए जो है एक बिजनेस स्टार्ट करता है और वो ₹25,000 लगाता है, लेकिन क्या होता है 6 महीने बाद बी आ जाता है और बिजनेस को ज्वाइन करता है ₹15,000 इन्वेस्ट करने के बाद। हमें बताना है कि उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगा एक साल के बाद। अब दोनों का टाइम पीरियड भी डिफरेंट है, दोनों का इन्वेस्टमेंट भी डिफरेंट है, तो जो प्रॉफिट है वो कैसे डिवाइड होगा, प्रॉफिट डिवाइड होगा उनका कैपिटल इंटू टाइम पीरियड। तो ए ने इन्वेस्ट किए ₹25,000, अब हमसे जो प्रॉफिट पूछा गया है वो पूछा गया है कितने टाइम बाद, एक साल बाद। दैट मीन्स ए इन्वेस्टेड ₹25,000 फॉर द होल ईयर, और यू कैन से फॉर 12 मंथ्स, एंड बी इन्वेस्टेड ₹15,000 फॉर 6 मंथ्स। उसको सॉल्व करेंगे तो हमें रेशियो मिल जाएगा, ए का रेशियो कितना आ जाएगा, ए रेशियो बी, दैट इज 10:3। दिस इज द रेशियो फॉर डिवाइडिंग देयर प्रॉफिट। हमें क्वेश्चन में क्या किया, ए ने लगाए ₹25,000 पूरे साल के लिए और बी ने लगाए ₹15,000 कितने 6 महीनों के लिए। अब जो है दोनों का जो कैपिटल है वो भी डिफरेंट है, दोनों का टाइम पीरियड भी डिफरेंट है, तो जो है प्रॉफिट डिवाइड कैसे होगा, कैपिटल इंटू टाइम पीरियड। सिमिलरली फॉर बी, कैपिटल इंटू टाइम पीरियड। अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, ए रेशियो बी, दैट इज 10:3। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ए बी एंड सी एंटर्ड इनटू अ पार्टनरशिप, ए इन्वेस्टेड ₹16,000 फॉर 9 मंथ्स, बी इन्वेस्टेड ₹12,000 फॉर 6 मंथ्स, एंड सी इन्वेस्टेड ₹8,000 फॉर 12 मंथ्स। एट द एंड ऑफ अ ईयर देयर वॉज प्रॉफिट ऑफ ₹26,000, फाइंड द शेयर ऑफ बी इन द प्रॉफिट। ए बी सी किसी पार्टनरशिप में एंटर करते हैं, ए जो है ₹16,000 लगाता है 9 महीने के लिए और बी जो है ₹12,000 लगाता है 6 महीने के लिए और सी जो है ₹8,000 लगाता है 12 महीने के लिए। अगर जो है किसी साल के अंत में जो टोटल प्रॉफिट होता है वो कितना होता है, ₹26,000 होता है, हमें बताना है कि बी का शेयर कितना है इस प्रॉफिट में से। फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड द रेशियो ऑफ ए बी सी। Now A invested ₹16,000 for 9 months. Similarly, B invested ₹12,000 for 6 months. And similarly, C invested ₹8,000 for 12 months. Now we have to find the ratio of A, B, C. Can be further solved. Now we
get the ratio of ABC, that is 6:3:4. Now we have to find the share of B. Share of B out of 13 multiplying with the sum, that is 26,000. That means share of B is rupees 6,000. हमने क्या किया, सबसे पहले ए बी सी का रेशियो फाइंड आउट किया. अब जो है जो पार्टनर्स है उनका इन्वेस्टमेंट भी, सबका अलग अलग इन्वेस्टमेंट है और सबने अलग अलग टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्ट किया. जो प्रॉफिट है तो उनका कैसे डिवाइड होगा, कैपिटल जो इन्होंने इन्वेस्ट किया इनटू टाइम पीरियड, सिमिलरली फॉर बी एंड सिमिलरली फॉर सी. अब हमने ए बी सी का तीनों का रेशियो फाइंड आउट कर लिया, कितना रेशियो आया 6:3:4. अब हमें बी का शेयर बताना है. टोटल बी का शेयर कितना होगा आउट ऑफ 13, 6+3+4 that is 3/13 multiplying with the sum, that is 26,000. We get the share of B, that is rupees 6,000. Now the next question is, A, B and C invested capitals in the ratio 3:5:9 and the timing of their investment being in the ratio 2:3:1, in what ratio would their profit be distributed? हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है कि ए बी सी ने इन्वेस्ट करी कैपिटल किस रेशियो के अंदर, 3:5:9, और जो उनका टाइमिंग है इन्वेस्टमेंट का वो कितना है, 2:3:1. हमें बताना है वो किस रेशियो में अपने प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे. अब जो इन्वेस्टमेंट है सबका वो भी डिफरेंट है, टाइम पीरियड भी डिफरेंट है, तो टाइम तो जो रेशियो ऑफ प्रॉफिट है वो कैसे होगा डिवाइड, कैपिटल मल्टीप्लाइंग विद द टाइम. जो कैपिटल है उन्होंने इन्वेस्ट किया किस रेशियो में, 3:5:9, और टाइम किस रेशियो में डिवाइड किया, 2:3:1. जो प्रॉफिट होगा वो क्या होगा, प्रॉफिट होगा हमारा इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम. तो बहुत सिंपल है, मल्टीप्लाइंग कर देंगे कैपिटल को टाइम से. हियर वी गेट 6:59, इट कैन बी फर्दर सॉल्व 2, 5 and 3, दिस इज द रेशियो ऑफ देयर प्रॉफिट. हमने क्या किया, हमारे पास कैपिटल का रेशियो गिवन था, हमारे पास टाइम का रेशियो गिवन था. अब जो कैपिटल है तीनों का डिफरेंट डिफरेंट है और टाइम पीरियड भी तीनों का डिफरेंट डिफरेंट है, तो हम प्रॉफिट कैसे निकालते हैं, इस केस में प्रॉफिट निकालते हैं कैपिटल इन्वेस्टेड इनटू टाइम. तो हमने क्या किया, इन रेशियोज को मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमारे पास क्या आ गया, प्रॉफिट रेशियो आ गया ए बी सी का, दैट इज 2:5:3. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ए बी सी स्टार्ट अ बिजनेस बाय इन्वेस्टिंग द कैपिटल इन द रेशियो 5:6:8. एट द एंड ऑफ द बिजनेस दे रिसीव द प्रॉफिट इन द रेशियो ऑफ 5:3:2. फाइंड द रेशियो ऑफ द टाइम फॉर विच दे कॉन्ट्रीब्यूट देयर कैपिटल्स. अब लास्ट क्वेश्चन में क्या था, लास्ट क्वेश्चन में हमें प्रॉफिट का रेशियो फाइंड आउट करना था बस. पर अब इस क्वेश्चन के अंदर हमारे को क्या गिवन है, हमारे इस क्वेश्चन के अंदर हमें इन्वेस्टमेंट का रेशियो गिवन है और हमारे पास ऑलरेडी प्रॉफिट का रेशियो गिवन है. लेकिन हमें जो जिस टाइम पीरियड के लिए उन लोगों ने जो कैपिटल को इन्वेस्ट किया, हमें उस टाइम पीरियड का रेशियो बताना है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल राइट द प्रॉफिट रेशियो ऑफ ए बी सी, दैट इज 5:3:2. Now we will write the capital ratio, that is 5:6:8. Now first of all we will find the ratio of ABC. First of all we will write the profit ratio, that is 5:3:2. Now we will write the capital ratio, that is 5:6:8. And we know that if the capital is different for all the partners and time period is different for all the partners, then the profit is divided in the ratio of P equal to C into T. Now we have the value of P and C, so here we get time period, that is profit divided by capital. So divide this profit with the capital, we get the time period. Here we get 1, 1/2 and 1/4. So further solve karenge, LCM lenge, LCM kitna hai, 4. Here we get 4, 2, 1. This is the time ratio. अब हमने क्या किया, हमने सबसे पहले ए बी सी का रेशियो फाइंड आउट किया. सबसे पहले हमने क्या किया, प्रॉफिट रेशियो लिखा. प्रॉफिट रेशियो कितना, 5:3:2, और जो कैपिटल इन्वेस्टेड है वो किस रेशियो के अंदर है, 5:6:8. अब हमें पता है कि जो प्रॉफिट है हमारा इक्वल होता है कैपिटल इन्वेस्टेड इनटू टाइम पीरियड. नाउ वी हैव द प्रॉफिट रेशियो नाउ एंड वी हैव द कैपिटल रेशियो. तो हम टाइम पीरियड कैसे फाइंड आउट करेंगे, जो प्रॉफिट है उसको डिवाइड कर देंगे हम कैपिटल जो हमने इन्वेस्ट किया, तो हमें क्या मिल जाएगा, टाइम पीरियड. तो हमने यहाँ पे क्या किया, डिवाइड कर दिया, तो हमारे पास क्या आया, टाइम पीरियड का रेशियो 4:2:1. नेक्स्ट क्वेश्चन इज,
A, B, C enter into a partnership, A invest 3 times as much as B invest and B invest 2/3 of what C invest. At the end of the year, they get rupees 6600 as a profit. Find B's share in the profit. क्वेश्चन में क्या गिवन है कि ए बी सी किसी पार्टनरशिप में एंटर करते हैं, ए जो है 3 गुना लगाता है जितना बी ने इन्वेस्ट किया और बी जो है 2/3 लगाता है जितना कि सी ने इन्वेस्ट किया, उसका 2/3 बी लगाता है, उनको एंड में जो प्रॉफिट होता है 6600 का होता है, हमें बताना है कि बी का शेयर क्या है. फर्स्ट ऑफ ऑल राइट द रेशियो ऑफ ए बी सी. एज द फर्स्ट स्टेटमेंट सेज ए इन्वेस्ट 3 times एज मच एज बी, दैट मीन्स the ratio between A and B is 3:1. Now what the second statement says, B invests 2/3 of what C invests. That means B must be equal to 2/3 of C, or you can say B by C ratio must be equal to 2/3. The second row, write the ratio B ratio C, that is 2:3. Now in the first row, the space of C is blank. To fill this space, take the value from one of the sides, that is 1. Similarly, for A, that is 2. Now multiplying these ratios vertically to get the ratio of ABC, that is 6:2:3. Now what we have to find? We have to find B's share. So we will get out of 11 multiplying with 6600, we will get rupees 1200. Hamne kya kiya? हमें पता है क्वेश्चन के अंदर ए जो है 3 गुना इन्वेस्ट करता है जितना बी ने इन्वेस्ट किया, तो ए और बी का रेशियो कितना हो गया 3:1. और सेकंड स्टेटमेंट में बोला गया है कि बी जो है 2/3 इन्वेस्ट करता है जितना सी ने इन्वेस्ट किया, इसका मतलब बी और सी का रेशियो कितना हुआ 2:3 हुआ. अब हमने रेशियो फाइंड आउट कर लिया ए बी सी का 6:2:3, और हमें बी का शेयर फाइंड आउट कर लिया. बी को कितना मिलेगा आउट ऑफ 11, 2/11 इंटू 6600, बी विल गेट रुपीज 1200. नेक्स्ट क्वेश्चन इज ए बिगन अ बिजनेस विद रुपीज 550 एंड वॉज ज्वाइंड आफ्टरवर्ड बाई बी विद रुपीज 330. When did B join if the profit at the end of year were divided in the ratio of 10:3? Question में क्या कहा गया है कि A जो है किसी business को start करता है 550 रुपये से, और कुछ समय के बाद B join कर लेता है A को, और वो जो B है वो invest करता है rupees 330. अब हमें ये बताना है कि B ने कितने time बाद जो है join किया business, अगर जो profit है एक साल के बाद कितना है 10:3 है. First all, we'll find the capital invested by A and B. So first of all, we'll find the ratio of capital of A and B, that is 550:330, or you can say 5:3. This is the ratio of their capital. Now the profit ratio is, that is P1:P2, 10:3, and we know that profit must be equal to capital invested into time period when capital invested for both the capital and time invested for both the partners are different. अब यहाँ पे जो है capital जो दोनों partners ने invest किया वो भी different है और time period भी different है, तो अब हमारा जो प्रॉफिट है वो किसके इक्वल होगा, प्रॉफिट इज इक्वल टू कैपिटल इनटू टाइम पीरियड. बट अब हमारे पास क्या है, हमारे पास प्रॉफिट रेशियो गिवन है, दैट इज P1:P2 मस्ट बी इक्वल टू C1:T1 ओवर C2:T2. नाउ वी हैव गिवन द प्रॉफिट रेशियो, दैट इज 10:3. प्रॉफिट रेशियो ऑफ ए एंड बी, दैट इज इन द रेशियो ऑफ 10:3, दिस इज द प्रॉफिट रेशियो. And we have to find for how much time B invested rupees 330. Now you can say the profit of A, that is P1, and profit of B, that is P2. That must be equal to C1:T1 over C2:T2. C1 is the capital invested by A for the time period T1, and C2 is the capital invested by B for the time period T2. Now we have the profit ratio of A and B, that is 10:3, and the capital invested by A, that is rupees 550, and for the time period, that is for 12 months, and the capital invested by B, that is
330 and we don't know the capital, sorry, we don't know the time period for the B. Now, after solving it, we get T2 is equal to 6 months. हमें question में क्या given है? हमें question के अंदर profit ratio given है A और B का and at the end of the year. That means A invested the money for the whole year. जो A ने जो money invest किया है पूरे साल के लिए invest किया, इसका मतलब A ने जो money invest किया 12 months के लिए invest किया है. और जो B का है हमें बताना है कि B ने कितने time बाद business को join किया. और आप ये भी कह सकते हो B ने कितने time के लिए money invest किया. तो जो है हमारा profit ratio क्या है, हमारा 10:3 है. और ये C1 क्या है, C1 है जो capital जो है A ने invest किया. और T1 जो capital जो है A ने invest किया, कितने time के लिए invest किया, 12 months के लिए. Similarly for B, B ने कितना invest किया, 330 rupees invest किया और कितने time period के लिए invest किए. Cross multiply करेंगे हमें value मिल जाएगी T की कितने, 6 months. जो B ने है 6 months के बाद business को join किया. The next question is, A and B are partners, they invest rupees 6000 and rupees 5000 respectively. A is active partner, so he got 12:1/2% of the total profit as a salary and rest is divided in the ratio of their capital. If the total profit is rupees 8800, then calculate A's receiving. Now, what is given in the question? That A and B are two partners. जो A जो है 6000 रुपए इन्वेस्ट करता है, B जो है 5000 रुपए इन्वेस्ट करता है. अगर A जो है हमारा एक्टिव पार्टनर है तो उसे 12.5% जो है टोटल प्रॉफिट का एज ए सैलरी मिलता है और जो रिमेनिंग प्रॉफिट है वो डिवाइड किया जाता है उन दोनों की इन्वेस्टमेंट की रेशियो में. हमें बताना है A की जो टोटल रिसीविंग्स है वो कितनी है. नाउ कम टू द सॉल्यूशन. फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड द कैपिटल इन्वेस्टमेंट रेशियो ऑफ A एंड B, दैट इज 6000 ratio 5000 or you can say 6:5. And A got 12:1/2% of the total profit as a salary. So total profit is rupees 8800. So that 12:1/2% of this 8800 rupees will be equal to rupees 1100. Now the remaining profit is ₹7700. Now this profit is divided in the ratio of their capitals. So divide 7700 in the ratio of 6:5 and A will get out of 11. That is 4200. Now we have to find the total receiving of A. A will get 4200 plus 1100. That is 5300. हमें question के अंदर क्या given है? हमें question के अंदर given है A और B ने 6000 और 5000 रुपए लगाए business के अंदर. तो हमने सबसे पहले जो है जो capital जो invest किया A और B ने उनका ratio find out कर लिया. तो अब second statement में ये बोला गया है A जो है active partner है इसलिए उसे 12.5% ज़्यादा मिलता है profit का as a salary. और जो remaining profit है वो divide किया जाता है उनकी जो ratio of investment है उसमें. तो हमने सबसे पहले क्या किया, 12.5% निकाल लिया 8800 का, that must be equal to 1100. अब इस 1100 को जब हमने माइनस कर दिया टोटल प्रॉफिट में से तो हमारा रिमेनिंग प्रॉफिट कितना रह गया, रुपीज 7700. अब ये जो प्रॉफिट है वो डिवाइड किया जाता है उनकी इन्वेस्टमेंट के रेशियो में. उनका इन्वेस्टमेंट रेशियो कितना है, 6:5. अब हमें टोटल जो रिसीविंग है A की फाइंड आउट करनी है. तो A को 7700 में से कितना मिलेगा, 4200. और यहाँ पे 12.5% जो मिला है टोटल प्रॉफिट का वो कितना है, 1100. तो ऐड कर देंगे जो ये जो है टोटल रिसीविंग है किसकी, A की, दैट इज 5300.